Hello everyone, this video is a sample recording from our live streaming classes for GATE and UGC NET. If you want to enroll for the live classes for GATE or UGC NET, please call us on the numbers that is given in this video, or you can also visit our website, which is www.digimentor.com. These live streaming classes are complete comprehensive courses, which is having full thorough coverage of all the previous year question papers as well as the course content for the exam preparation. All the best. Please enjoy the video. Hello everyone. Good evening. So today we are going to start our first chapter, which is chapter software process model of software engineering. So please, those who are present, please say yes in the comment box. After that, we are going to start our today's class, which is on the topic software process model. Hello, good evening. Hi Jay, good morning. Good evening. So this is the first chapter, software process model in the software engineering. As I already told you in the last class, that this subject, software engineering, plays an important part, plays the same important like your operating system, like your DBMS subject, right? Because this is the unit in which you know 10 questions comes from this subject, each contains 2 marks, then approximately 10 marks questions comes from this area. So this subject is important, so please don't skip it. And this side by side, this subject is very simple, theoretical. You just have to prepare notes and revise your notes 1 or 2 times. That will be more than sufficient. This is the chapter number 1. Chapter number 1 is software process models. Okay, and these are the topics which we are going to cover in this chapter. So the first topic is software process. ठीक है, सबसे पहले देखेंगे कि what is the software, software होता क्या है, इसकी introduction क्या है, फिर हम एक software को develop करने के लिए क्या क्या processes apply करेंगे. So in this we will cover all these steps, right? Now the second one is generic process model, right? So generic process model में भी हम देखेंगे कि what are the different models we will going to cover, like different activities, like your framework activities, task set, process patterns, all these 3 points we will going to cover in this section. Now the next one is prospective process model. Prospective process model, this topic is important for UGC NET, because so many questions they asked from this section, like they asked waterfall model, right, prototype model. Already they have asked so many questions from this area, waterfall model, prototype model, your iterative model, spiral model likewise. Okay, so all the models we are going to cover in this section. Now the next one is, fourth one is project management, then it's a component based development, after that expect oriented software development, and the seventh one is formal methods, and this one is agile process models. Okay, so agile process models pe sabse pehle hum ye wale models complete karenge, uske baad we will going to switch to this agile process models. इसमें क्या है कि थोड़ा सा additional features they have added in this models, like when in the environments when so many changes are there, like in respect to environment में कोई change आ जाए, let's suppose आपके team members में let's suppose in the starting of the software development, let's suppose 10 members are there, but you know during the process someone quits in the team, so only 8 members are there, then also it affects on the process of software. So जो भी changes आने के बाद जो हम models को apply करेंगे यहाँ पर, जो कि adapt कर पाएंगे changes को, तो वो सारे models हम यहाँ पर cover करेंगे, जो कि extreme programming में है, scrum है and crystal है. So all these things will you know tells all the about the models which are adaptable if any change in the environment. Okay, so this is the basic
information regarding to the topics which we are going to cover in the chapter number 1, which is software process models. Now let's come to the from very basic, what is software engineering? Although it's very it's very simple ki software engineering kya hota hai, iski definition kya hai, but it side by side it's important also because in the exam you cannot predict ki question aapko kahan se pucha ja sakta hai. Bahut simple terms se bhi question aap se pucha ja sakta hai, like software engineering, although they are not mentioned about ki software engineering it's one of the topic in this chapter 1, but implicitly it is there, right? So you have to know about software engineering hota kya hai, iski proper definition kya hai, kaun se aise areas hain jo software engineering cover karta hai, theek hai? So let's read this definition of software engineering, then I'm going to discuss with you the question which is already asked in UGC NET 2017 paper. So the definition of the software engineering is, software engineering is an engineering branch associated with development of software product using well-defined scientific principles, methods and procedures. In short words, meaning is, किसी भी सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट को बनाने के लिए, ठीक है, जो भी हम प्रोसीजर्स लगा रहे हैं, जो मेथड्स लगा रहे हैं, जो प्रिंसिपल्स हम अप्लाई कर रहे हैं, वो सब इसके अंदर इंक्लूड होता है, राइट? सो द क्वेश्चन दे हैव आस्क इन द यूजीसी नेट 2017 पेपर इज, एंड प्लीज टेल मी द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज साइड बाय साइड. सो द क्वेश्चन इज, software engineering, I'm just writing the short form of it, software engineering is an engineering discipline that is concerned with, option number A is how computer system works. Second one is theories and methods that underlie computers and software systems. And the third option is all aspects of software production, and the fourth one is all aspects of computer based system development, including hardware, software and process engineering. Okay, now please tell me the answer of this question. Option A, option B, option C or option D. This question already asked in 2017 January paper, in paper 2. And this question is related to the definition of software engineering, which area the software engineering is going to be covered. So software engineering is an engineering discipline that is concerned with, kiske saath ye concerned hai? Option number A is how computer system works, B is theories and methods that underlie computers and software system, third is all aspect of software production, and the fourth option is all aspects of computer based system development, including hardware, software and process engineering. Please tell me the answer. Option D, Sakshi, option D. Anyone? So software engineering, जैसे मैंने आपको बताया कि software engineering एक ऐसी branch है जो कि concerned है software development, जो भी software evolution है, जो भी हम software को develop कर रहे हैं, वो सारी जो उसके अंदर जो हमें principles बताएंगे, जो methods हैं, जो procedures हैं, all are defined by the software engineering.
ठीक है तो लेट्स रीड ऑल द ऑप्शंस वन बाय वन हाउ कंप्यूटर सिस्टम वर्क्स नो इट्स नॉट रिलेटेड टू दिस थ्योरीज एंड मेथड्स दैट अंडरलाई कंप्यूटर एंड सॉफ्टवेयर सिस्टम ठीक है कुछ हद तक दिस ऑप्शन इज क्वाइट करेक्ट एंड द थर्ड इज ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ सॉफ्टवेयर प्रोडक्शन मतलब थर्ड में क्या कह रहा है कि जितने भी एस्पेक्ट्स हैं रिलेटेड टू द सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए वो सारे के सारे कवर होंगे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में और फोर्थ पॉइंट है ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ कंप्यूटर बेस्ड सिस्टम डेवलपमेंट इंक्लूडिंग हार्डवेयर सॉफ्टवेयर एंड प्रोसेस इंजीनियरिंग तो इसमें हार्डवेयर इज ऑल्सो रिलेटेड टू दैट बट इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग ओनली कंसर्न रिलेटेड टू द सॉफ्टवेयर प्रोडक्शन उसके प्रिंसिपल्स मेथड्स एंड प्रोसीजर्स क्या रहेंगे तो करेक्ट जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर 3 होगा यहाँ हार्डवेयर इज ऑल्सो मैंशन सो इट्स नॉट करेक्ट एंड दिस इज द सबसेट ऑफ यू नो दिस ऑप्शन तो करेक्ट जो ऑप्शन रहेगा जो सारे एस्पेक्ट्स को लेके चलेगा उसे ही हम जो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग होगी वो इज कंसर्न विद दिस पार्ट ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ सॉफ्टवेयर प्रोडक्शन ओके सो द फर्स्ट इज व्हाट इज सॉफ्टवेयर ठीक है सॉफ्टवेयर क्या है व्हाट इज सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर इट्स नॉट लाइक ओनली द गरिमा सिंह क्राइसिस रिलेटेड टू सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग हार्डवेयर पार्ट क्राइसिस रिलेटेड टू द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग हार्डवेयर पार्ट नो इट्स लाइक कि जब हम उसके सॉफ्टवेयर के अंदर जो हम क्राइसिस करेंगे इट्स बिट डिफरेंट वो उसने कहा है कि पूरा डेवलपमेंट ऑफ द हार्डवेयर से रिलेटेड से लेके कंप्यूटर की जो सॉफ्टवेयर की डेवलपमेंट की एवरीथिंग इज गोइंग टू बी कवर्ड इन द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग बट अगर हम सॉफ्टवेयर एज अ नेम सजेस्ट सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इज जस्ट टेल यू और डिफाइन द प्रोसीजर्स द मेथड्स द प्रिंसिपल्स जो भी डेवलपमेंट सॉफ्टवेयर की डेवलपमेंट जो भी यहाँ से सॉफ्टवेयर की हमने प्लानिंग स्टार्ट की यहाँ पर सॉफ्टवेयर डेवलप हुआ इनके बीच में जितने भी स्टेप्स लगेंगे उन स्टेप्स में क्या हमें प्रिंसिपल्स अप्लाई करने हैं क्या मेथड्स हम अप्लाई करेंगे कि हमें फाइनल प्रोडक्ट मिले सिर्फ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इस चीज़ के लिए कंसर्न है नथिंग एल्स ओके बाद में जो इसमें प्रॉब्लम्स आएंगी क्या इसके इन्वायरमेंट्स का क्या इम्पैक्ट है दिस थिंग इज बिट डिफरेंट बट इफ यू टॉक अबाउट द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इट विल टेल यू यहाँ से यहाँ तक की जो जर्नी रहेगी सिर्फ वो उन्हीं को स्पेसिफाई करेगा उन्हीं को डिफाइन करेगा कि हमें क्या प्रिंसिपल्स अप्लाई करने हैं क्या मेथड्स हम अप्लाई करें कि हमें फाइनल प्रोडक्ट मिले अच्छे एक यू नो क्वाइट स्मॉल टाइम में एक एफिशियंट कॉस्ट से So all the things is concerned about software engineer. Okay, now, so what is software? Okay, so software is not just related to the it's not simply related to the computer program. There are more things which is related to the software. Because software, say, अगर एक word हम ये देखते हैं कि what is software? तो एक ही program, एक ही दिमाग में ये चीज आती है कि computer program, right? So more things are also related to the software. Like software computer program is one of the factor second thing is uske sath jo bhi documentation hogi associated documentation plus operating procedures theek hai सो इन तीनों चीज़ों से मिलके आपका बनता है एक सॉफ्टवेयर ओके सो उसमें क्या है कंप्यूटर प्रोग्राम है एसोसिएटेड डॉक्यूमेंटेशन है प्लस ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं राइट ऑपरेटिंग जैसे कि आप अगर हम डॉक्यूमेंटेशंस की बात करें तो लाइक यू हैव टू टाइप्स ऑफ मैनुअल्स यूजर मैनुअल्स एंड फॉर द डेवलपर और यू कैन से ऑपरेशनल मैनुअल्स ठीक है जब भी आपका एक सॉफ्टवेयर रेडी होता है तो उस एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम वी विल प्रिपेयर टू टाइप्स ऑफ मैनुअल्स
दो तरह की डॉक्यूमेंटेशन आपकी रेडी होती है, एक तो होती है यूजर मैनुअल्स, एक होती है ऑपरेशनल मैनुअल्स. यूजर मैनुअल्स आपको क्या स्पेसिफाई करेगी कि सिस्टम का ओवरव्यू क्या है, बिगनर्स यू नो रेफरेंस, बिगनर्स के लिए इट्स वर्क्स लाइक अ गाइड, सिस्टम के ओवरव्यू के बारे में आपको बताएगी, ठीक है. और जो ऑपरेशनल मैनुअल होगी वो डेवलपर्स के लिए होगी, ठीक है, जिसके अंदर कोडिंग पार्ट इज ऑल्सो इंक्लूडेड. सो इन दैट केस वी कैन से दैट इंस्टॉलेशन गाइड एंड एवरी सिंगल डिटेल इज प्रेजेंट इन दिस टाइप ऑफ मैनुअल्स. तो जब भी एक सॉफ्टवेयर रेडी होगा सो एवरीथिंग इज गोइंग टू बी यू नो पार्ट ऑफ इट, एक कंप्यूटर प्रोग्राम, उसके साथ जितने भी एसोसिएटेड डॉक्यूमेंट्स रहेंगे प्लस ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स, क्या हम उसके अंदर प्रोसीजर्स लगा रहे हैं टू डेवलप दिस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर. ओके, नाउ द नेक्स्ट इज लेट्स सी द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ गुड सॉफ्टवेयर. सो द थ्री कैटेगरीज इन विच आई डिवाइडेड द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द सॉफ्टवेयर, द फर्स्ट वन इज ऑपरेशनल. First category is operational, second category is transitional, and the third category is maintenance. ठीक है, तो operational, transitional and maintenance. तो सबसे पहले है operational. Operational क्या बताएगी आपको, this will you know this will going to tell you how well the software work in operations. मतलब जब भी हम कोई operations apply करेंगे उस software में तो वो कितनी अच्छे से you know you can say perform करेगा. तो all these things will it's a part of this category. तो उसके अंदर जब भी हम उसके अंदर कोई operation perform करेंगे तो security should be maintained, safety should be there, करेक्टनेस आनी चाहिए. जब भी हम कोई ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं सॉफ्टवेयर में तो इट शुड बी करेक्ट. यूजेबिलिटी इज ऑल्सो वन ऑफ द फीचर विच इज प्रेजेंट फॉर गुड सॉफ्टवेयर. फंक्शनैलिटी इट्स परफॉर्म, जितनी भी उसकी फंक्शनैलिटी है सॉफ्टवेयर की शुड परफॉर्म. सो ऑल दीज फीचर्स शुड बी देयर व्हेन वी से दैट दिस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर इज ऑपरेशनल, राइट. नाउ द नेक्स्ट वन इज ट्रांजिशनल. So basically this aspect is important when software is moved from one platform to another. मतलब अगर कोई सॉफ्टवेयर है, पहले मैं इस मशीन के ऊपर उसे रन करवा रही थी, फिर मैंने उस मशीन को इस मशीन के ऊपर रन करवाया, तो इन दैट केस वट वी वॉन्ट कि जो फंक्शनैलिटी वो यहाँ परफॉर्म कर रहा था वो सेम फंक्शनैलिटी शुड परफॉर्म हेयर ऑल्सो, ठीक है. तो उस फीचर को हम क्या बोलते हैं, पोर्टेबिलिटी, राइट. सो आपका जो सिस्टम है, जो सॉफ्टवेयर है, शुड बी पोर्टेबल. रीयूजेबिलिटी, हम उसे बार बार यूज कर सके, ऐसा ना हो कि हम इस सॉफ्टवेयर यूज करें एंड वी आर नॉट एबल, इफ वी आर यूजिंग दिस सॉफ्टवेयर इन दिस मशीन देन वी आर नॉट एबल टू यूज दैट सेम सॉफ्टवेयर इन दैट मशीन ऑल्सो. तो रीयूजेबिलिटी इज वन ऑफ द फीचर इट शुड हैव इन द गुड सॉफ्टवेयर. अडेप्टिबिलिटी, ठीक है, अडेप्टेबिलिटी, अडेप्टेबल भी होना चाहिए कि शुड नॉट लाइक कि अगर वो इस सिस्टम में अगर वो परफॉर्म कर रहा है तो सेम परफॉर्मेंस वो इस सिस्टम में भी करे, तो एक अडेप्टेबल हो जाए. यहाँ पर है तो वैसे परफॉर्म कर रहा है, यहाँ पर है तो मतलब इट डजेंट मैटर कि वो किस मशीन के ऊपर काम कर रहा है. तो एक अडेप्टेबल सॉफ्टवेयर होना चाहिए. वैन दिस ट्रांजिशनल, देखो ट्रांजेक्शन से दिस वर्ड बना है, मतलब हम मूव कर रहे हैं सॉफ्टवेयर को यहाँ से यहाँ. यहाँ हम ऑपरेशनल में क्या करें, कोई ऑपरेशन अगर हम परफॉर्म कर रहे हैं तो ये सारे फीचर्स हैं उसे सेटिस्फाई करनी चाहिए, ठीक है. उसके बाद जो थर्ड है यूजेबिलिटी, मतलब काम में आना चाहिए. एंड रीयूजेबिलिटी, मतलब अभी हम आगे करेंगे कि एक बार हमने उसको यूज कर लिया तो बार बार हम उसे यूज कर सकें, राइट. सो दिस इज द मेन डिफरेंस. बाकी बाद में जब हम मॉडल्स करेंगे तो उस मॉडल्स में जब जैसे ही हमारा एक सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट रेडी होगा देन
जब हमारा सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट रेडी होगा तो इन दैट केस हम दोबारा से लेट्स सपोज आई विल एक्सप्लेन यू दिस रीयूजिबिलिटी। अब रीयूजिबिलिटी में आप ये देखिए कि आपकी एक टीम ने एक सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट को रेडी कर दिया अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द कस्टमर। अब कस्टमर के रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंगली आपने उस सॉफ्टवेयर को रेडी किया। उसके बाद क्या हुआ, जब कस्टमर ने उस सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट को देखा तो दे फाइंड कि वो सेम वैसा नहीं था जैसा उन्हें चाहिए था। दे इन दैट केस दे गिव सम फीडबैक टू द डेवलपर टीम। फिर डेवलपर टीम क्या करेगी, उस सेम प्रोडक्ट को यूज करेगी और उसके अंदर कुछ कुछ एडिशनल फीचर्स को ऐड करेगी ताकि वो कस्टमर की नीड्स को क्या करे, सेटिस्फाई कर पाए और फिर दोबारा से ये इसी प्रोडक्ट को यूज करके फिर दोबारा से एक और प्रोडक्ट को फिर वो डेवलप करेगी और फिर से वो किसको प्रोवाइड करेगी, कस्टमर को। तो इन दैट केस हमारा क्या हुआ कि हमने कस्टमर से फीडबैक ली और फिर दोबारा से उसी प्रोडक्ट को रीयूजेबल करके उसको फिर इन्हेंस करके फिर दोबारा से कस्टमर को दिया ताकि वो कस्टमर की रिक्वायरमेंट को, जो भी रिक्वायरमेंट है या नीड है, उसे वो फुलफिल कर सके। ठीक है, सो दिस इज द फंक्शनैलिटी ऑफ रीयूजेबिलिटी। अब अडेप्टेबिलिटी होता है कि जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब हम एजाइल मॉडल्स पढ़ेंगे तो उसके अंदर जो वन ऑफ द मेजर जो हम क्लासिक मॉडल्स हम करते थे, जैसे कि वाटरफॉल मॉडल है, प्रोटोटाइप मॉडल्स हैं, इवोल्यूशनरी मॉडल्स है, स्पाइरल मॉडल्स है, तो इन सब मॉडल्स की एक मेजर ड्रॉबैक ये थी कि जब भी कोई भी चेंज आए इन टर्म्स ऑफ इन्वायरमेंट, कोई इन्वायरमेंट में चेंज है या फिर कस्टमर की नीड्स पहले कुछ थी, फिर जब हमारा सॉफ्टवेयर बनने लग गया फिर उसकी जो यू कैन से दैट की जो भी रिक्वायरमेंट्स थी फिर वो चेंज हो गई या फिर हमारी टीम के मेंबर्स में कुछ स्विच हुआ, तो इन दैट केस बहुत सारी चेंजेस हैं जो कि इस पूरी प्रोसेस के बीच में आ सकते हैं। तो इन दैट केस हमारे पास सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए हमारे पास ऐसा मॉडल होना चाहिए कि कोई भी चेंजेस आए, चाहे रिक्वायरमेंट चेंज आया हो या फिर टीम में मेंबर्स का चेंज आया हो या कोई भी चेंज आए, तो उस चेंज को हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो अडेप्ट कर सके, ऐसा ना हो कि वो फेल हो जाए। तो अडेप्टेबिलिटी इज वन ऑफ द फीचर जो कि प्रेजेंट होनी चाहिए एक गुड सॉफ्टवेयर के अंदर। ओके, ठीक है, दैट्स ग्रेट। नाउ द नेक्स्ट वन इज मेंटेनेंस। नाउ सी, सॉफ्टवेयर प्रोसेस, ठीक है, सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए जो भी मैंने आपको कहा कि कस्टमर की रिक्वायरमेंट्स तक और डिलीवरी तक जो भी प्रोसेस हम करेंगे वो हमारी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल जो भी हम आगे पढ़ेंगे उसके अंदर कवर होती है, राइट। अब मेंटेनेंस कहाँ आती है, मेंटेनेंस आपकी आएगी जब आप अपने सॉफ्टवेयर को डिलीवर कर दोगे टू द कस्टमर, ठीक है। अगर जब आप कस्टमर को डिलीवर कर दोगे, इन दैट केस ये भी हम स्टडी करेंगे कि वी हैव फोर टाइप्स ऑफ मेंटेनेंस जो कि रिक्वायर होगी एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम व्हेन वी डिलीवर्ड आवर सॉफ्टवेयर टू द कस्टमर। और वो मेंटेनेंस कैसी हो सकती है, लेट्स सपोज हमने कस्टमर को एक फ़ोन ही डिलीवर किया है, राइट। जब भी फ़ोन अगर डिलीवर किया है तो ऐसा हो सकता है कि बहुत सारे सॉफ्टवेयर के अंदर अपग्रेडेशन होते हैं, राइट। अब हमने तो क्या है कि अपना सॉफ्टवेयर उसके अंदर फ़ोन के अंदर डाल के दे दिया, बट अब उसमें जो अपग्रेडेशन हैं, ठीक है, वो अपग्रेडेशन के लिए वो मेंटेनेंस चाहिए, राइट। कुछ ऐसे फ्लॉज हैं जो कि डिलीवरी के बाद कस्टमर को पता लगेंगे कि ओके दीज आर सम फ्लॉज, कि मैं जब इसे रन करवा रहा हूँ कि आपके पास तो ये इतनी नंबर ऑफ लाइंस हैं वो 1 सेकंड के अंदर एग्जीक्यूट हो रही थी, बट मेरे सिस्टम में ये जो लाइंस हैं वो 10 सेकंड्स ले रही हैं एग्जीक्यूट करवाने में, ठीक है। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर हमारे एड्रेस होंगी, ठीक है। तो मेंटेनेंस में कौन सी फीचर्स होनी चाहिए, मेंटेनेंस
मेंटेनेबिलिटी होनी चाहिए कि भाई अगर कोई अगर मान लो लेट सपोज जैसे मैंने कहा कि सॉफ्टवेयर में अगर अपग्रेडेशन करना है तो सॉफ्टवेयर जो आपने दिया है वो मेंटेनेबल होना चाहिए, ऐसा ना हो कि स्ट्रिक्ट हो और उसमें हम कोई मेंटेनेंस या फिर कुछ एडिशनल फीचर्स हम डाल ही ना पाए डिलीवर करने के बाद, ठीक है। फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, अगर कोई भी चेंजेस आ रहे हैं बाद में या फिर कोई फ्लॉज हैं जो कस्टमर ने फाइंड आउट किए हैं, इन दैट केस अगर हमें उसे इम्प्रूव करना है तो हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो क्या होना चाहिए, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, वो सारी चेंजेस हम बाद में भी कर सके। सो इस तरह से मैंने इनको सब तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया, ऑपरेशनल, ट्रांजिशनल एंड मेंटेनेंस। ओके, नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज द फर्स्ट टॉपिक दे मेंशन्ड इन योर सिलेबस ऑफ दिस चैप्टर इज सॉफ्टवेयर प्रोसेस। फर्स्ट आई विल राइट, आई एम गोइंग टू राइट अबाउट द सॉफ्टवेयर प्रोसेस, देन आई विल एक्सप्लेन यू एवरीथिंग रिलेटेड टू द दिस कंसेप्ट। ओके, सो यू ऑल्सो प्लीज राइट इट डाउन। टॉपिक नेम इज सॉफ्टवेयर प्रोसेस। फर्स्ट थिंग इज प्रोसेस। तो प्रोसेस होता क्या है? बेसिकली प्रोसेस इज अ कलेक्शन ऑफ एक्टिविटीज, एक्शंस एंड टास्क दैट आर परफॉर्म्ड व्हेन सम work product is to be created. The process framework encompasses a set of umbrella activities, umbrella activities को हम explain करेंगे कि कौन सी activities हैं। जो first just write it down these points that are applicable across the entire software process, ठीक है। तो सबसे पहले सॉफ्टवेयर प्रोसेस इज द टॉपिक नेम। लेट्स डिफाइन द प्रोसेस। तो प्रोसेस क्या है? बेसिकली प्रोसेस इज द कलेक्शन ऑफ एक्टिविटीज, सारी कलेक्शन है एक्टिविटीज की, जो भी हम एक्शन इसमें अप्लाई करेंगे, टास्क अप्लाई करेंगे, जो भी हम ये तीनों जो चीजें हम परफॉर्म कर रहे हैं, व्हेन सम वर्क प्रोडक्ट इज टू बी क्रिएटेड, मतलब सॉफ्टवेयर को क्रिएट करने के लिए वी आर गोइंग टू अप्लाई सम एक्टिविटीज, एक्शंस एंड टास्क, और उन सब चीज को मिलके हम क्या बोलेंगे, इट्स अ प्रोसेस। नाउ द नेक्स्ट स्टेप इज अ प्रोसेस फ्रेमवर्क। अ प्रोसेस फ्रेमवर्क क्या है? अ प्रोसेस फ्रेमवर्क एस्टेब्लिश द फाउंडेशन फॉर अ कंप्लीट सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग प्रोसेस बाय आइडेंटिफाइंग अ स्मॉल नंबर ऑफ फ्रेमवर्क एक्टिविटीज। नाउ लेट्स सी द फ्रेमवर्क एक्टिविटीज। प्रोसेस फ्रेमवर्क थर्ड पॉइंट इज, फॉर अ टाइम बींग आई एम जस्ट लीविंग दिस पॉइंट, फर्स्ट आई विल एक्सप्लेन यू द फ्रेमवर्क एक्टिविटीज, राइट, देन आई विल एक्सप्लेन यू दिस पॉइंट। सो थर्ड पॉइंट इज अ जेनरिक प्रोसेस framework for software engineering contains 5 activities। ये आपको याद रखनी है, बिकॉज पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इन 5 एक्टिविटीज के ऊपर ही बेस्ड है, राइट। सो द 5 एक्टिविटीज इज, फर्स्ट वन इज कम्युनिकेशन, ठीक है, पहले एक बार ही लिख लीजिए सारे पॉइंट्स। Then planning, उसके बाद है
modeling, after that construction, and the last activity is deployment. Okay, so we have किसी भी सॉफ्टवेयर प्रोसेस के लिए जब भी हम किसी भी सॉफ्टवेयर को बनाएंगे उसकी यहाँ बिल्कुल स्टार्टिंग से राइट बिल्कुल स्टार्टिंग मतलब यहाँ आपकी कंपनी में जो भी स्टेक होल्डर था या फिर कस्टमर आपके पास आया ठीक है उसने अपनी रिक्वायरमेंट्स बताई कि मुझे ऐसा ऐसा सॉफ्टवेयर बनवाना है एंड डिलीवरी तक जो भी स्टेप्स होंगे जो भी हम एक्टिविटीज करेंगे वो एक्टिविटीज को हमने 5 पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया है तो फर्स्ट है कम्युनिकेशन इट्स वेरी इजी एज अ नेम सजेस्ट कम्युनिकेशन तो कम्युनिकेशन किस किस के बीच में होगा स्टेक होल्डर मतलब कस्टमर्स यूजर्स जिसको बनवाना है तो उसको हम स्टेक होल्डर्स कहीं पर किसी बुक्स में आपको स्टेक होल्डर मिलेगा कहीं पर आपको कस्टमर्स मिलेंगे कहीं पर आपको लिखा यूजर मिलेगा तो इट्स ऑल सेम राइट सो द फर्स्ट प्रोसेस इज कम्युनिकेशन अब कम्युनिकेशन एज अ नेम सजेस्ट कम्युनिकेशन ठीक है कम्युनिकेशन मतलब दो लोगों के बीच में ठीक है अब कौन लेट्स सपोज यहाँ पर एक कंपनी है और यहाँ पर ये कौन है कस्टमर है ठीक है कस्टमर कंपनी के पास आया उसने अपनी रिक्वायरमेंट्स बताई कि मुझे इस तरह से इस चीज़ के लिए हमें मुझे अपना सॉफ्टवेयर बनवाना है ठीक है सॉफ्टवेयर बनवाना है तो उस केस में क्या होगा वो सारी रिक्वायरमेंट्स उसको नोट डाउन करवाएगा कि मुझे इस फंक्शनैलिटी के लिए इस फंक्शनैलिटी के लिए मुझे सॉफ्टवेयर बनवाना है वो इस तरह से काम करना चाहिए इतनी उसकी स्पीड होनी चाहिए एवरीथिंग दे गोइंग टू मेंशन टू दिस कंपनी मेंबर ठीक है वो इन सब कुछ चीज़ को मेंशन करेंगे उसके बाद कम्युनिकेशन के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होगा यहाँ पर फिर क्या होगा कि इस कंपनी के जितने टीम मेंबर्स होंगे वो फिर आपस में प्लानिंग करेंगे कि देखो ये बजट है कस्टमर का हमारे पास इतने रिसोर्सेज हैं क्या हमारे पास और प्रोजेक्ट्स तो नहीं है कि हम उसे एक पर्टिकुलर डेडलाइंस में हम उसे कवर ही ना कर पाए सो एवरीथिंग इज गोइंग टू बी यू नो प्लान्ड तो प्लानिंग पार्ट में ये सब चीज़ें फिर क्या होगी इंक्लूड होगी उसके बाद थर्ड पॉइंट है आपका मॉडलिंग ये पॉइंट इज वेरी इम्पॉर्टेंट अब जब आपने प्लानिंग कर ली उसके बाद फिर जो ये प्लानिंग एक्टिविटी तो आपको क्या क्रिएट करके देगी एक मैप दैट विल यू नो गाइड यू द होल जर्नी कहाँ से मतलब सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट से लेके उसके डिलीवरी तक ये आपको एज अ मैप की तरह काम करेगी कौन करेगी प्लानिंग एक्टिविटी उसके बाद जो आपके सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स होंगे वो क्रिएट करेंगे मॉडल To better understand software requirement and design, ठीक है फिर यहाँ पर जब हमारी planning हो गई मतलब इस ये planning हमारी map की तरह काम करेगी एक journey पर हम जा रहे हैं एक journey को हम start कर रहे हैं यहाँ requirements से लेकर delivery तक ये as a map की तरह काम करेगी ठीक है फिर हम modeling, जब communication हो जाएगा communication में क्या होगा सारी requirements हैं हम सारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं कस्टमर की वो हम क्या करेंगे गैदर करेंगे फिर हम एक मैप तैयार करेंगे उसके बाद उस मैप से हम एक मॉडल को तैयार करेंगे एक रफ मॉडल को तैयार करेंगे ठीक है नाउ फिर कंस्ट्रक्शन और लास्ट में है हमारा डिप्लॉयमेंट अब कंस्ट्रक्शन में क्या होगा बेसिकली दिस एक्टिविटी Combines code generation and testing that is required to uncover the code. तो इस वाले पार्ट में जहाँ construction है वहाँ पर हमारी coding होगी फिर उस coding को हम different तरीके से test करेंगे कैसे test करेंगे Let's suppose हमने ये इतना सारा code लिखा किसी भी software को बनाने के लिए अब in that case हम क्या करेंगे कि सबसे पहले इसको मॉड्यूल्स के अंदर डिवाइड कर देंगे छोटे छोटे मॉड्यूल्स के अंदर डिवाइड करेंगे एकदम से इतने सारे कोड को टेस्ट करना इज क्वाइट डिफिकल्ट सो दैट्स व्हाई वी डिवाइडेड दिस होल प्रोग्राम इनटू द यू नो इनटू डिफरेंट मॉड्यूल्स
पहले हम यूनिट टेस्टिंग करेंगे उन डिफरेंट मॉड्यूल्स की. अगर हमें लगा कि यहाँ पर यूनिट टेस्टिंग है वो सक्सेसफुल हो गई, फिर हम एकदम से फिर कंप्लीट सिस्टम को टेस्ट करेंगे, उसे हम बोलते हैं सिस्टम टेस्टिंग. ठीक है, तो जितने भी अनकवर्ड एरर्स थे वो हमें सब क्या है मिल जाएंगे. उसके बाद है डिप्लॉयमेंट. डिप्लॉयमेंट बेसिकली डिलीवरी की एक्टिविटी है. द सॉफ्टवेयर इज डिलीवर्ड टू द कस्टमर हु इवेल्युएट्स द डिलीवर्ड प्रोडक्ट एंड प्रोवाइड्स फीडबैक बेस्ड ऑन द इवेल्युएशन. अब यहाँ पर क्या होगा, जब हमने अपनी तरफ से टेस्टिंग करके दे दी और हमें लगा कि ठीक है देयर विल बी नो एरर, अब तक कोई एरर नहीं आ रहा, हमारा जो सॉफ्टवेयर है बहुत एक स्मूथली रन हो रहा है, फिर हम क्या करेंगे, अपने सॉफ्टवेयर को डिलीवर कर देंगे टू द कस्टमर. अब कस्टमर क्या करेगा, कस्टमर हमें या तो वो कहेगा कि येस द प्रोडक्ट इज ऑल्सो राइट फ्रॉम माई साइड, या फिर अगर इफ ही नीड्स, ही और शी नीड्स एनी चेंजेस इन दिस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर, तो उस केस में वो क्या करेगा, वो फीडबैक देगा टू द डेवलपर टीम कि ये चेंजेस हैं, यहाँ मुझे लग रहा है कि सम चेंजेस आर रिक्वायर्ड. सो इन दैट केस फिर वो क्या करेंगे, उस फीडबैक को इवेलुएट करेंगे, फिर से रिक्वायरमेंट्स पूछेंगे कि ओके क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, अकॉर्डिंग टू दैट वी आर गोइंग टू मोल्ड इट. ठीक है, तो ये जो सारी 5 प्रोसेसेस हैं, इन 5 एक्टिविटीज को हम परफॉर्म करेंगे रिक्वायरमेंट गैदरिंग से लेकर सॉफ्टवेयर की डिलीवरी तक. सो प्लीज रिमेंबर दीज 5 एक्टिविटीज इज वेरी इंपॉर्टेंट. फर्स्ट वन इज कम्युनिकेशन, प्लानिंग, मॉडलिंग, कंस्ट्रक्शन, डिप्लॉयमेंट. सो सॉफ्टवेयर प्रोसेस के अंदर हम 5 एक्टिविटीज को यूज करते हैं, और वो 5 एक्टिविटीज कौन सी हैं, ये वाली कम्युनिकेशन, प्लानिंग, मॉडलिंग, कंस्ट्रक्शन एंड डिप्लॉयमेंट. सो फॉर मेनी सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट्स फ्रेमवर्क एक्टिविटीज आर अप्लाइड इटरेटिवली एज प्रोजेक्ट प्रोग्रेस. ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि कुछ ऐसे प्रोजेक्ट मॉडल्स हैं जहां पर ये जो एक्टिविटीज है, ये 5 पॉइंट्स है, ऐसा नहीं है कि ये 5 पॉइंट्स हमने फॉलो किए एंड वी गेट द डिजायर्ड आउटपुट, डिजायर्ड सॉफ्टवेयर, राइट. सो इन सम केसेस ऐसा हो सकता है कि हमें इनको बार बार रिपीट करना पड़े. क्यों रिपीट करना पड़े, क्योंकि अगर सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट्स फुलफिल नहीं हुई, इन दैट केस हमें इसे रिपीट करना होगा. डिप्लॉयमेंट, डिप्लॉयमेंट में क्या क्या चीज़ें कवर होंगी, डिप्लॉयमेंट में क्या होगा कि जब हमारे सिस्टम टेस्टिंग आपकी लास्ट टेस्टिंग होगी, सबसे पहले यूनिट टेस्टिंग, इंटीग्रेशन टेस्टिंग, फिर कंप्लीट सिस्टम टेस्टिंग. अब सिस्टम टेस्टिंग होने के बाद जब हमें डेवलपर्स को पता लग गया कि जो हमने कोड बनाया है वो बहुत हमारे सिस्टम में बहुत स्मूथली रन हो रहा है, इन दैट केस इट मीन्स दैट कि सॉफ्टवेयर इज नाउ रेडी टू डिलीवर. ठीक है, वो रेडी है डिलीवर करने के लिए. अब जब हमने कस्टमर्स को, अभी इस फेज में हम क्या करेंगे, कस्टमर को उस प्रोडक्ट को डिलीवर करवाएंगे. ठीक है, अब हमने इसको यहाँ अपने क्या किया, हमने अपने सॉफ्टवेयर को यहाँ डिलीवरी करवाई, एंड वी आर ऑल्सो वेटिंग फॉर दैट कि हमारा जो हमने सॉफ्टवेयर हमने डिलीवर किया है उससे क्या हमें फीडबैक मिलेगी. या तो होगा कि आपका सॉफ्टवेयर जो आपने डिलीवर किया वो पास हो जाएगा, ठीक है, या फिर ऐसा होगा कि कस्टमर की तरफ से कुछ फीडबैक आएगा कि आपको ये चेंजेस आपको करने हैं. ठीक है, तो ये वाला जो स्टेज है वो आपको इन सब चीज़ों के लिए वर्ड है, राइट. आई होप यू गॉट इट. सो लेट्स सी द अम्ब्रेला एक्टिविटीज नाउ. दीज आर द प्रोसेस फ्रेमवर्क एक्टिविटीज. ठीक है, प्रोसेस फ्रेमवर्क एक्टिविटीज इन द सॉफ्टवेयर प्रोसेस. नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू द अम्ब्रेला एक्टिविटीज. अम्ब्रेला एक्टिविटीज आर बिट डिफरेंट फ्रॉम दिस. ओके, नाउ द टॉपिक नेम इज अम्ब्रेला एक्टिविटीज. अम्ब्रेला एक्टिविटीज, बिफोर वाइज टॉक अबाउट अम्ब्रेला एक्टिविटीज, प्लीज राइट वन लाइन रिलेटेड टू दिस कि हाउ फ्रेमवर्क एंड अम्ब्रेला एक्टिविटीज आर इंटर रिलेटेड विद ईच अदर. ठीक है,
सो उससे आपको समझ आ जाएगा. SE is the short form of software engineering. So software engineering process, so I'll write two points related to this. Software engineering process framework activities are complemented by a number of umbrella activities. ठीक है, इसका मतलब ये है कि फाइव एक्टिविटीज जो आप फ्रेमवर्क, जो सॉफ्टवेयर प्रोसेस फ्रेमवर्क एक्टिविटीज जो आप अप्लाई कर रहे हो एक सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए, उसके साथ साथ वी हैव सम अम्ब्रेला एक्टिविटीज ऑल्सो देयर. ठीक है, जो कॉम्प्लीमेंट करेगी उन एक्टिविटीज को. ठीक है, वी विल डिस्कस अबाउट द एक्टिविटीज. नाउ लेट्स सी वन पॉइंट ऑल्सो रिलेटेड टू द अम्ब्रेला एक्टिविटीज. That UA is the short form of umbrella activity. Umbrella activity basically are applied throughout a software project, and basically help a software team manage and control progress, quality change and risk. ठीक है, so the second point is कि जो umbrella activities हम basically वो कह रहे हैं कि it's a complement of the framework activities. कि हमने देखा किसी भी सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए हमने पांच कैटेगरीज में उसको डिवाइड कर दिया, बट उसके साथ साथ वी ऑल्सो हैव अदर एक्टिविटीज ऑल्सो देयर जो कि हमारे सॉफ्टवेयर को इन्हेंस करने के लिए ही काम आएगी. इसमें यही बोल रहा है कि अम्ब्रेला एक्टिविटीज आर अप्लाइड थ्रू आउट द सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट. जो भी सॉफ्टवेयर का पूरा प्रोजेक्ट रहेगा उसको बनाने, उसको यहाँ रिक्वायरमेंट से लेकर उसको डिलीवरी करने तक का, मेंटेनेंस करने तक का इनफैक्ट, एंड हेल्प अ सॉफ्टवेयर टीम. ठीक है, सॉफ्टवेयर टीम की भी वो हेल्प करेगी मैनेज करने में, कंट्रोल करने के लिए, क्वालिटी को, यू नो, सॉफ्टवेयर की क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए. उस अगर कोई चेंज आएगा तो उसको कैसे हमें टैकल करना, रिस्क आ जाएगा तो कैसे टैकल करना. तो दीज आर एक्टिविटी, जो अम्ब्रेला एक्टिविटीज है, दे विल हेल्प यू इन ऑल दिस टाइप्स ऑफ सिचुएशंस. नाउ लेट्स राइट द, वी हैव एट अम्ब्रेला एक्टिविटीज, सो I'm going to write it. So the first activity is, first write down all the activities, then I will explain you one by one. First write all the eight activities. So this is, first one is software project tracking and control. Second one is risk management. Third one is software quality assurance. Fourth one is technical reviews. Fifth one is measurement. Sixth one is software configuration management. And seventh one is reusability management. And the last one is work product preparation and production. Okay, please write it down, all the steps.
So the first step is software project tracking and control. Now you can see that ये जो umbrella activities आपके पास हैं, ये जो 8 activities हैं, जो सबसे main जो basic activities हैं, वो तो आपकी 5 framework activities हैं, ठीक है? जिसमें आपको you know they mentioned everything कि भाई communication के time पर आपको सिर्फ customers के साथ क्या करनी है, requirements को gather करना है कि क्या-क्या demand है. फिर आपको अपनी टीम के साथ बैठ के प्लानिंग करनी है कि ये फिजिबल है या नहीं, ये जो सॉफ्टवेयर उसने बोला है इतने डेडलाइंस में ये फिजिबल है, इसे बनाना है या नहीं, एवरीथिंग राइट. नाउ द थर्ड वन इज मॉडलिंग, फिर हम उसका क्या करेंगे, एक मॉडल बनाएंगे राइट. उसके बाद वी हैव वन मोर स्टेप कंस्ट्रक्टिव, फिर हम उसे बनाएंगे, उसका कोड बनाएंगे, उसे टेस्ट करेंगे एंड देन deployment is there, ठीक है, उसे delivery करवाएंगे and then we are also waiting for the feedback. But along with this, फिर उसके बाद ये हमने steps बनाने के बाद, फिर उसके बाद ये activities आई, उन activity, इन activities की help से, जैसे मैंने बताया आपको कि एक software की quality को हम कैसे maintain कर सकते हैं, हमारी team में ये भी बहुत useful है कि हम अगर ये सारी steps, ये वाली activities हम follow करेंगे तो एक अच्छा एक quality वाला software हमारा एक प्रॉपर डेडलाइंस के अंदर हमारा बन के आएगा राइट. सो ये कुछ एक्टिविटीज है. लेट्स सी द फर्स्ट एक्टिविटी हमारे क्या बताती है कि सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट ट्रैकिंग एंड कंट्रोल, मतलब सॉफ्टवेयर का जो प्रोजेक्ट हम बना रहे हैं उसको ट्रैक करना और फिर कंट्रोल करना. तो बेसिकली दिस एक्टिविटी अलाउज सॉफ्टवेयर टीम टू असेसेस प्रोग्रेस एंड टेक एनी एक्शन टू मेंटेन द स्केड्यूल, ठीक है. यहां पर हम अगर सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट बना रहे हैं और अगर यहाँ टीम इस पर्टिकुलर हम अगर ये वाला एक्टिविटी हम अप्लाई करके हम ये देखेंगे कि जो हमारा जो सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट है वो सही टाइम से चल रहा है या नहीं चल रहा. साक्षी भाई, दीज आर ऑल कॉल्ड अम्ब्रेला एक्टिविटीज. I don't know about this कि why this is called the umbrella activities. I just know कि umbrella activities are used to enhance the quality of the software, but why they give this name, this different name, I don't have any idea. I will check and I will explain you in the next class. Very good question. So shall we proceed further? Okay. So first is software project tracking and control. इसमें क्या होगा कि आपको पूरा वो इस activity में आपके पूरे project को track करेंगे. Yeah, we can see that. We can say that. Yeah, it's a very logical answer. Keep it protects like umbrella, of course, because जो इसका मेन टास्क है वो यही है कि अगर हम एक कंप्लीट प्रोसेस हम अप्लाई कर रहे हैं और ये जो एक्टिविटीज है ये चीज देख रही है कि जो आपका जो सॉफ्टवेयर है उसकी क्वालिटी, उसके डेडलाइंस, एवरीथिंग इज गोइंग टू बी यू नो परफेक्ट और वो एक प्रॉपर टाइम से डेडलाइन से वो चीज आपकी फुलफिल हो जाए तो ये एक्टिविटीज उन चीज के लिए टेक केयर करती है. तो आई थिंक दिस इज वन ऑफ द आई कैन से द रीजन व्हाई दे कॉल्ड इट अम्ब्रेला एक्टिविटीज. बाकी एक बार मुझे चेक भी करना पड़ेगा व्हाई दे कॉल्ड इट अम्ब्रेला एक्टिविटीज, बट आई एम एग्री विद स्वाति. आई थिंक इट्स अ गुड आंसर. दिस इज व्हाई इट इज कॉल्ड अम्ब्रेला एक्टिविटी. या ओके, सो शैल बी प्रोसीड. सो सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट ट्रैकिंग एंड कंट्रोल, इसमें क्या होगा कि आपके सॉफ्टवेयर की जो टीम है वो आपके मेंटेन करेगी. इस एक्टिविटी में हम मेंटेन करेंगे स्केड्यूल की जो हम प्रोजेक्ट को बना रहे हैं वो एक प्रॉपर स्केड्यूल में जा रहा है या नहीं जा रहा है, ठीक है. उसके बाद नेक्स्ट है रिस्क मैनेजमेंट. रिस्क मैनेजमेंट में एसेस रिस्क दैट मे अफेक्ट द आउटकम ऑफ द प्रोजेक्ट, ठीक है. तो इस सेकंड में हम क्या करेंगे, यहाँ स्केड्यूल देख रहे हैं, यहाँ हम रिस्क मैनेजमेंट, वी आर कंसर्न्ड अबाउट द रिस्क.
ठीक है, मोस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट्स जो होते हैं हम अभी मॉडल्स करेंगे, दे आर नॉट कंसर्न अबाउट द रिस्क जो फर्दर आके रिस्क हो सकते हैं. क्या रिस्क होंगे वो हम मॉडल्स के अंदर कवर करेंगे इस एरिया को, बट ये जो एक्टिविटीज है ये इस पॉइंट को भी कवर करती है. नाउ द नेक्स्ट वन इज सॉफ्टवेयर क्वालिटी एश्योरेंस, कि जो हम प्रोडक्ट को बना रहे हैं उसकी क्वालिटी, जो एक्टिविटीज इन दिस वी एश्योर कि हमारे सॉफ्टवेयर की क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज ना हो. उसके बाद फोर्थ वन इज टेक्निकल रिव्यूज, इसके अंदर इट एसेसेस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग वर्क प्रोडक्ट टू अनकवर एंड रिमूव एरर्स. ठीक है, कि अगर हम किसी एक पर्टिकुलर स्टेप पे हैं तो वहाँ पर ये कोई भी एरर्स ऐसा ना हो जो कि अनकवर्ड रह जाए, तो प्रोग्रामर्स को दे हैव टू टेक केयर ऑफ इट, कि जो भी वो एक यू नो मॉडल तैयार करके नेक्स्ट स्टेज में भेजे तो वो उसमें कोई एरर्स ना हो. नाउ द नेक्स्ट वन इज मेजरमेंट, देन सॉफ्टवेयर कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट. मेजरमेंट में इट डिफाइंस एंड कलेक्ट प्रोसेस एंड द टीम इन डिलीवरी सॉफ्टवेयर दैट मीट्स द कस्टमर नीड्स. सॉफ्टवेयर कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट में मैनेज द इफेक्ट ऑफ चेंज थ्रू आउट द सॉफ्टवेयर प्रोसेस, कि जो जो चेंजेस आएंगे, जो भी चेंजेस आएंगे इन द इंटायर प्रोसेस, जो भी हम सॉफ्टवेयर को बना रहे हैं, तो इट विल टेक केयर ऑफ दिस. रीयूजिबिलिटी मैनेजमेंट, मैंने आपको बताया था रीयूजिबिलिटी में हम क्या करते हैं. देन द नेक्स्ट पॉइंट इज वर्क प्रोडक्ट प्रिपरेशन एंड प्रोडक्शन. ठीक है, इसके अंदर इट कंटेन्स सम एक्टिविटीज लाइक आपके मॉडल्स, आपकी जो टेबल्स बनेंगी, लिस्ट बनेंगे, इट विल टेक केयर ऑफ एवरीथिंग्स. ठीक है, सो दीज आर सम एक्टिविटीज जो फाइव एक्टिविटीज के बाद कुछ एडिशनल फीचर्स हैं, कुछ एडिशनल एक्टिविटीज हैं जो सॉफ्टवेयर की क्वालिटी को एश्योरेंस करने के लिए वी अप्लाइड इट. ठीक है, सो दिस इज अबाउट द अम्ब्रेला एक्टिविटीज. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज जेनरिक प्रोसेस मॉडल. नेक्स्ट टॉपिक नेम इज जेनरिक प्रोसेस मॉडल. जेनरिक प्रोसेस मॉडल, लेट्स फर्स्ट सी द इंट्रोडक्शन ऑफ दिस जेनरिक प्रोसेस मॉडल. प्रोसेस मॉडल में अब तक हमने देखा कि वी हैव फाइव एक्टिविटीज. ठीक है, वी हैव फाइव प्रोसेस फ्रेमवर्क एक्टिविटीज एंड वी हैव सम एट अम्ब्रेला एक्टिविटीज. ठीक है, तो उसके बाद आफ्टर ऑल दिस एक्टिविटीज वन इम्पॉर्टेंट एक्सपेक्ट, I'm just writing one point related to the generic process model, is that after all these activities, one important aspects of the software process has not yet explored. And this is this aspect called process flow. ठीक है, तो जो process flow है आपका, ये क्या डिस्क्राइब करेगा? डिस्क्राइब्स हाउ द फ्रेमवर्क एक्टिविटीज एंड द एक्शंस, और यू कैन से द टास्क दैट अकर विद इन each framework are organized with respect to sequence and time. ठीक है, तो इस ये दो points आपको यही बता रहे हैं कि अब तक आपने सिर्फ activities किया है, फ्रेमवर्क एक्टिविटीज एंड अम्ब्रेला एक्टिविटीज. देन वी हैव वन मोर एस्पेक्ट ऐसा है जो हमने अब तक एक्सप्लोर नहीं किया, वो है प्रोसेस फ्लो. प्रोसेस फ्लो का मतलब वी हैव
जेनेरिक प्रोसेस मॉडल क्या है? देखो जेनेरिक प्रोसेस का क्या मतलब है, राइट? सो इन द जेनेरिक प्रोसेस में बेसिकली हम क्या करेंगे कि हमारे पास जितनी भी एक्टिविटीज हैं, राइट, ये तीनों, ये जो हमारे पास हमने 5 एक्टिविटीज की हैं, सबसे पहले इनका फ्लो कैसे होगा, मतलब लाइक अगर हमारे पास लेट सपोज कम्युनिकेशन है, हमारे पास प्लानिंग है, लेट सपोज ये 5 पॉइंट्स हैं हमारे पास, 5 एक्टिविटीज है, तो इन एक्टिविटीज को ऑर्डर तो हमें पता है कि हम ऑर्डर को तो ऊपर नीचे नहीं कर सकते, ठीक है, बट इनका फ्लो कैसा रहेगा? ऐसा ही रहेगा कि अगर मान लो कि ये प्लानिंग है, उसके बाद मैंने फिर मैंने इसे इसकी मॉडलिंग करी, देन मैंने इसको कंस्ट्रक्टिव किया एंड देन डिप्लॉयमेंट किया, ठीक है, तो इसके बाद ये स्टेप, इसके बाद ये स्टेप, इसके बाद ये स्टेप, वी नो दैट। बट अगर मान लो अगर यहाँ पर हमारी प्लानिंग मॉडलिंग करते हुए अगर हमने फाइंड आउट किया कि वी नीड सम चेंजेस और द प्लानिंग इज नॉट अप्रोप्रिएट, देन आर वी एबल टू मूव बैक टू द दैट प्रीवियस स्टेज, ठीक है, या फिर अगर यहाँ पर जाकर अगर हमें लगा, हमारे कस्टमर को लगा कि यहाँ पर आफ्टर द डिलीवरी देर इज सम प्रॉब्लम इज देयर, देन आर वी एबल टू कम बैक टू दिस पर्टिकुलर स्टेप एंड कैन वी स्टार्ट फ्रॉम हेयर ऑल्सो। तो जो जेनरिक प्रोसेस मॉडल है वो आपको ये बताएगा कि आपके पास एक्टिविटीज तो हैं बट उनको किस फॉलो में, किस डायरेक्शन में आपको उसको फॉलो करना है एंड डिफरेंट डिफरेंट फ्लो क्या पॉसिबल हो सकते हैं। सो एवरीथिंग वी आर गोइंग टू कवर इन दिस। तो 3 टॉपिक्स ऐसे हैं जो हम जेनरिक प्रोसेस के अंदर कवर करेंगे। सबसे पहले तो क्या डिफाइन करेंगे फ्रेमवर्क एक्टिविटीज को, ठीक है, उसके बाद हम आइडेंटिफाई करेंगे कि टास्क, हम कैसे कैसे टास्क हम परफॉर्म कर सकते हैं और उसके बाद हमारे क्या पैटर्न्स रहेंगे। तो पैटर्न्स, टास्क और फ्रेमवर्क एक्टिविटीज को हम जेनरिक प्रोसेस मॉडल के अंदर कवर करेंगे, ठीक है। प्रोसेस मॉडल ने तो सिर्फ आपको स्टेप्स बता दिए बट उन प्रोसेस का क्या फ्लो रहेगा और डिपेंडिंग अपॉन द फीडबैक ऑफ द कस्टमर वो आपको कौन बताएगा, जेनरिक प्रोसेस मॉडल, ठीक है। तो जेनरिक प्रोसेस मॉडल ने सबसे पहले दे टेल यू द लीनियर प्रोसेस फ्लो, ठीक है, मतलब सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए जो एक फ्लो रहेगा वो एक, या तो हो सकता है कि इट्स गोइंग टू बी अ सिंपल वन। तो सिंपल वन में क्या रहेगा, सबसे पहले कम्युनिकेशन, फिर उसके बाद प्लानिंग, फिर उसके बाद मॉडलिंग, मॉडलिंग के बाद कंस्ट्रक्टिव एंड देन डिप्लॉयमेंट, ठीक है। अलॉन्ग विद दिस वी कैन हैव डिफरेंट फ्लो लाइक इटरेटिव प्रोसेस फ्लो, ठीक है। इटरेटिव प्रोसेस फ्लो मतलब ये कहाँ पर यूज होगा, ये वहां पर यूज होगा जहां पर आपके जो कस्टमर्स हैं को जल्दी से जल्दी आपको एक फिनिश प्रोडक्ट उन्हें चाहिए, ठीक है, एज सून एज पॉसिबल दे वॉन्ट द फिनिश प्रोडक्ट। इन दैट केस वट हम क्या करेंगे कि हमारे पास जितनी भी इनिशियल रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंगली हम एक प्रोडक्ट को बना देंगे और फिर हम दोबारा से कस्टमर से पूछेंगे, फीडबैक लेंगे कि इज दैट द अप्रोप्रिएट प्रोडक्ट यू वॉन्ट। इफ दे से येस देन इज फाइन, इफ दे से नो देन वी कैन वी ऑल्सो गो टू द इटरेटिव मैनर, दोबारा से हम अपने फर्स्ट स्टेज पर जाएंगे, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, दिस इज हाउ वी फॉलो ऑल द स्टेप्स। तो एक्टिविटीज तो हमें पता थी बट अकॉर्डिंग टू द कस्टमर डिमांड्स हमें क्या, हम अपना एक्टिविटीज का हम कैसे उसको फॉलो कर सकते हैं प्रोसेस को, तो वो कौन बताएगा, जेनरिक प्रोसेस मॉडल में। तो अब इसमें क्या होगा कि सेम यही रहेगा, ऑर्डर तो हमारा यही रहेगा, कम्युनिकेशन, प्लानिंग, मॉडलिंग, कंस्ट्रक्टिव डिप्लॉयमेंट, फिर हम दोबारा से इटरेटिव मैनर से ये साइक्लिक की तरह हम दोबारा से इसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद थर्ड टाइप है इवोल्यूशनरी प्रोसेस फॉलो,
इसमें क्या हो रहा है कि हमारे पास जो एक्टिविटीज हैं, पांच तरह की एक्टिविटीज हैं, उनको हम सर्कुलर मैनर के अंदर हम उन्हें एग्जीक्यूट करवा रहे हैं. जैसे कि सबसे पहले हमने इनिशियलाइज कहाँ से की, अपनी वो कम्युनिकेशन से, ठीक है. फिर हमने कहाँ से करी, फिर हम प्लानिंग पे गए, फिर हमने मॉडलिंग की, फिर हमने कंस्ट्रक्टिव किया, फिर हम डिप्लॉयमेंट गए. अब हमारे पास यहाँ पर दो रास्ते हैं, क्या, या तो हम ये फिनिश्ड प्रोडक्ट हो जाए, या फिर दोबारा से हम अपने कंस्ट्रक्टिव कम्युनिकेशन स्टेप के ऊपर वापस चले जाएं, ठीक है. एंड द लास्ट फोर्थ टाइप ऑफ प्रोसेस फ्लो इज पैरेलल प्रोसेस फ्लो. देखो नाम से ही पता चल रहा है, पैरेलली मतलब वी आर पैरेलली अगर हम कम्युनिकेशन कर रहे हैं एंड प्लानिंग, ठीक है. जितनी भी कम्युनिकेशन की साइड बाय साइड, लेट्स सपोज यहाँ एचआर मैनेजर इज देयर, वहां से वो क्या कर रहे हैं, कस्टमर के साथ इंटरव्यू कर रहे हैं, ठीक है. उस जितना भी इंफॉर्मेशन उसको मिलती जा रही है, ओके, इटरेटिव एंड इवोल्यूशनरी में क्या डिफरेंस है, ठीक है. सबसे पहली बात, मेन डिफरेंसेस, मेन स्टेप इज कि दोनों के दोनों क्या है कि आपकी इसके अंदर फीडबैक को लेकर दोबारा दे कम बैक टू द दिस फ्लो, ठीक है. इटरेटिव प्रोसेस मॉडल एंड इवोल्यूशनरी प्रोसेस मॉडल, जस्ट आफ्टर दिस कंप्लीशन ऑफ दिस वी आर गोइंग टू स्टार्ट द इटरेटिव एंड इवोल्यूशनरी मॉडल्स. तो पहले हम वो डिस्कस करेंगे, देन आई विल एक्सप्लेन यू द डिफरेंस बिटवीन, क्योंकि उसके बाद ही आई एम एबल टू एक्सप्लेन इन अ वेरी डिटेल मैनर कि डिफरेंस इन दोनों के बीच में क्या है. फर्स्ट कवर दिस टॉपिक, देन आई विल एक्सप्लेन यू द मेन डिफरेंस, ठीक है. सिमिलैरिटी तो दोनों में ये है, बट डिफरेंस क्या होगा वो मैं आपको जब इसको कंप्लीट इसके मॉडल्स करवाऊंगी आफ्टर द वॉटरफॉल मॉडल, आई विल एक्सप्लेन यू द इटरेटिव एंड इवोल्यूशनरी मॉडल, देन आई एक्सप्लेन द डिफरेंस बिटवीन दीज टू, ओके. देन यू राइट डाउन अबाउट दिस, ठीक है. पहले आप इसे फटाफट कंप्लीट कर लीजिए. तो पैरेलल प्रोसेस मॉडल में क्या होगा कि पैरेलली, जैसे लेट सपोज यहाँ एचआर मैनेजर है, उसने यहाँ पर रिक्वायरमेंट्स को क्या किया, गैदर किया, और उसके बाद साइड बाय साइड यहाँ पर जो आपकी टीम है जो सॉफ्टवेयर को डेवलप करेगी वो फटाफट क्या करिए, रिक्वायरमेंट्स को लेकर प्लान बना रही है. अब यहाँ पर मॉडलिंग हो रही है, ठीक है. तो यहाँ हमने क्या किया, जैसे जैसे रिक्वायरमेंट्स मिलती रही वैसे वैसे हम प्लानिंग करते रहे, और उसके बाद यहाँ पर रिक्वायरमेंट्स खत्म हुई, यहाँ साइड बाय साइड प्लानिंग खत्म हुई और हमने मॉडलिंग कर दी. तो अब क्या हुआ, टाइम सेव हुआ. हमने वेट नहीं किया कि पहले सारी की सारी रिक्वायरमेंट्स हम गैदर कर लें फिर हम प्लान करें, हमने ऐसा नहीं किया. हमने साइड बाय साइड प्लान रिक्वायरमेंट्स को हम सुनते गए, प्लान करते गए, और फिर हमने मॉडल को तैयार किया, फिर कंस्ट्रक्टिव कोडिंग की, एंड देन वी मूव टू द स्टेप विच इज डिप्लॉयमेंट, ठीक है. तो ये हमारे पास मेन फोर तरह के पैरेलल प्रोसेस फ्लो थे अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट्स कस्टमर की, जैसे भी रहेगी. अगर कुछ सिंपल है तो इस तरह से चलेगा, अगर बार बार फीडबैक, मतलब मेन जो इटरेटिव प्रोसेस फ्लो है ना वो हमारा मेनली वहीं यूज होता है जहां पर हमारे पास रिक्वायरमेंट बिल्कुल क्लियर नहीं होती, मतलब कस्टमर को ही नहीं पता कि उसको मतलब एक एंड रिजल्ट कैसा चाहिए, ठीक है. तो उस केस में उसको बस वो थोड़ा सा वेग अपना रिक्वायरमेंट्स बताएगा और फिर जो आपकी टीम है वो उस पर काम करेगी और फिर वो उसे वर्क प्रोडक्ट देगी, फिर वो पूछेगी कि इज इट फाइन, फिर कहेगा नहीं आई वॉन्ट सम चेंजेस, एंड देन दिस प्रोसेस इज गो लाइक दिस. उसके बाद पैरेलल प्रोसेसिंग में तो टाइम कंज्यूम वैसे हो रहा है, पाइपलाइनिंग की तरह काम करेगी कि दोनों थोड़ी थोड़ी रिक्वायरमेंट ली एंड देन फाइंड द रिजल्ट, ठीक है. उसके बाद जेनरिक प्रोसेस के अंदर, ये तो हुआ हमारा प्रोसेस फ्लो, एक्टिविटीज का प्रोसेस फ्लो. सेकेंड पॉइंट विच इज रिलेटेड टू इट, वो आपके सिलेबस के अंदर भी मेंशन है, दिस इज डिफाइनिंग अ टास्क सेट. डिफाइनिंग अ टास्क सेट, अब मतलब हमें क्या करना है, टास्क को सेट करना है. आइडेंटिफाइंग अ टास्क सेट, ठीक है. स्मॉल प्रोजेक्ट भी हो सकता है, लेट्स सपोज कि आपकी आपकी कंपनी के पास स्मॉल प्रोजेक्ट आया और हो सकता है कि आपके पास फिर लार्ज प्रोजेक्ट आए, ठीक है. अब इन दोनों चीजों में स्टेप्स आपके क्या कर जाएंगे, वेरी कर जाएंगे,
ठीक है. Although the main steps are, steps तो वही रहेंगे कि requirements सबसे पहले gather करनी है, but question यहाँ आ जाएगा कि requirements भी कैसे gather करनी है. ठीक है, अगर small project है, ठीक है, एक ही बंदा आया यहाँ पर अपनी requirements लेके और वो अपने projects को आपको बता रहा है, ठीक है, वहाँ पर जो आपके टास्क रहेंगे ना वो डिफरेंट हो जाएंगे. और कोई बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए आए हैं वहाँ पर, लेट्स सपोज ग्रुप ऑफ 10 पीपल्स आए, राइट, कोई टीम लीडर आया है, कोई उसके नीचे आए हैं 5 एम्प्लॉयज, लाइक दिस. ठीक है, सो इस केस में वो फिर आपकी कंपनी के पास आए हैं एक सॉफ्टवेयर की डिमांड लेके. ठीक है, तो यहाँ के जो टास्क होंगे वो यहाँ के टास्क से बहुत डिफरेंट रहेंगे. ठीक है, ऐसा हो सकता है कि ये जो ये जैसे ये सॉफ्टवेयर बनवाना है वो सिर्फ जस्ट फोन पे कन्वर्सेशन कर ले कि ये रिक्वायरमेंट्स है, इतना छोटा सा मुझे सॉफ्टवेयर बनवाना है और आप बनवा के दे दीजिए, राइट. और वो यहाँ पर क्या करेगा, यहाँ जो कंपनी का एक बंदा है वो क्या करेगा, एक लिस्ट तैयार करेगा और वो राइट डाउन कर लेगा जो जो रिक्वायरमेंट्स हैं इस पर्सन ने इसको प्रोवाइड की है. बट अगर बहुत सारे लोग हैं तो जो हमारा पहला सबसे पहला रिक्वायरमेंट एलिसिटेशन हमारा फर्स्ट फॉरमोस्ट इम्पॉर्टेंट टास्क होता है, तो वो क्या है रिक्वायरमेंट एलिसिटेशन, इट मीन्स दैट इन्फॉर्मेशन को गैदर करना, रिक्वायरमेंट्स को गैदर करना. अब यहाँ पर सारे का सारा जो टास्क है वो चेंज हो जाएगा क्योंकि हमारे पास रिक्वायरमेंट्स को भी लेने के लिए वी हैव अ डिफरेंट मेथड्स, वो हम सेकेंड चैप्टर के अंदर कंप्लीट करेंगे जब हम फंक्शनल एंड नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स को देखेंगे कि हम रिक्वायरमेंट्स को भी हम कैसे पता करेंगे. अगर वी हैव ग्रुप ऑफ पीपल आर देयर तो हमारे पास यहाँ टीम होगी, वो क्या कर सकती है, ग्रुप डिस्कशंस करवा सकती हैं कि जैसे कोई पर्टिकुलर जिस भी रिलेटेड उसे सॉफ्टवेयर बनवाना है उसके रिलेटेड वो ग्रुप डिस्कशन करवाएंगी. ठीक है, फिर उसे पूछेंगे कि नहीं मेरिट्स और डीमेरिट्स के ऊपर उनको डिवाइड कर देंगे कि मेरिट्स बताओ आप, डीमेरिट्स बताओ. उसके बाद फाइनली कंक्लूड पे आएंगे, देखो ये रिक्वायरमेंट्स हो सकती हैं क्योंकि ये मेरिट्स हैं इसके, ये डीमेरिट्स हैं. ठीक है, ब्रेनस्टॉर्मिंग हो सकती है, बहुत इंटरव्यू स्पेशल एक एक मेंबर्स को लेके उनसे इंटरव्यूज हम लें कि आप बताइए कि आपकी तरफ से क्या रिक्वायरमेंट्स होने चाहिए, फिर जो एक मैच करेंगे रिक्वायरमेंट्स उसके बाद हम उसके अकॉर्डिंगली वी कैन फाइनलाइज इट. ठीक है, फिर उसके बाद हम फिर क्या करेंगे, लिस्ट तैयार करेंगे. अगर छोटा सा प्रोजेक्ट है तो एक लिस्ट में ही काम चल जाएगा, उसे हम एक इंडेक्सिंग लिस्ट भी बोलते हैं. ठीक है, यहाँ लिस्ट तैयार करेंगे. यहाँ पर क्या होगा कि ये पूरी फॉर्मल मीटिंग होगी. ठीक है, कंप्यूटर के अंदर एवरीथिंग इज गोइंग टू बी मेंशन्ड. ठीक है, वो बाद में पढ़ेंगे कि एक SRS डॉक्यूमेंट तैयार होता है जब रिक्वायरमेंट्स हमारी फुलफिल हो जाती है. तो हमारे जो टास्क है ना वो वेरी कर जाते हैं जिस हिसाब से हमारा क्या होगा प्रोजेक्ट होगा, वेदर इट्स अ स्मॉल प्रोजेक्ट और वेदर इट्स अ बिग प्रोजेक्ट. ठीक है, सो दिस इज द सेकेंड पॉइंट इन द जेनरिक एंड द लास्ट पॉइंट इज प्रोसेस पैटर्न्स. After this step, this topic is covered. उसके बाद we will jump to the next topic which is prescriptive process models. In this, we are going to discuss the models जिनसे question बहुत ज़्यादा पूछा जाता है. In fact, हर साल question एक तो इस topic से हमेशा आता ही है. So the third one is process patterns. तो जेनरिक मॉडल कहता है कि पहले तो आपको प्रोसेस को फ्लो करवाना है, फिर आपको अकॉर्डिंग टू द प्रोजेक्ट अपने टास्क को फाइनलाइज करना है. फिर यहाँ पर प्रोसेस पैटर्न्स की हमें क्यों ज़रूरत हुई, क्योंकि ये वाला स्टेप हम जब रिक्वायरमेंट होगी जहाँ पर हमारी जो रिक्वायरमेंट्स है ना वो अनक्लियर होगी. रिक्वायरमेंट्स अगर क्लियर नहीं है कस्टमर को, इन दैट केस द स्टेप इज गोइंग टू बी यूज. So basically describe an approach that may be applicable when stakeholders have a general idea what must be done but unsure of specific software requirements. ठीक है, general idea तो पता है. Let's take one example, very simple example not related to the software. Let's suppose one of the book they mentioned this example, right, and they want something like this. ठीक है, ये कस्टमर है आपका. कस्टमर को
एक्सप्लेन करना है कि मुझे कुछ ऐसा चाहिए कि एक ट्री होना चाहिए, वहाँ पर ये एक रोप होनी चाहिए, ये एक व्हील होना चाहिए, यहाँ पर इस तरह से मैं झूल सकूँ, राइट? अब जो आपकी कस्टमर है उसको बताना नहीं आ रहा, राइट? तो जो आप कि जिस हिसाब से आपने एक्सप्लेन किया है उस हिसाब से ऐसा हो सकता है कि जो आपकी टीम है वो ये समझे कि यू आर टॉकिंग अबाउट समथिंग लाइक दिस इट्स फनी एंड समथिंग लाइक यू वांट सम चेयर एंड यू आर सिटिंग ऑन इट लाइक दिस, ठीक है, ठीक है, बट you want the desired output like this, but due to the unclear requirements you are not getting the same product, ठीक है, तो यहाँ पर there is a uncertainty, तो इस केस में यहाँ पर जब requirements आपके पास clear नहीं है तो उस केस में क्या करना चाहिए, There is a one word, इसके ऊपर आप एक मॉडल भी करेंगे, प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइपिंग मॉडल, प्रोटोटाइप बहुत बार आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर यूज करोगे, तो आप इसका मतलब यही समझ लीजिए कि प्रोटोटाइप हम तभी यूज करते हैं जब हमारे पास रिक्वायरमेंट क्लियर नहीं होती, किसकी साइड से, कस्टमर की साइड से, तो हम क्या यूज करते हैं, प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइप क्या करेगा, देखो प्रोटोटाइप में क्या करेंगे, ऑल्दो इट्स अ वेस्टेज ऑफ टाइम, वेस्टेज ऑफ टाइम होगा क्योंकि उन पांचों एक्टिविटीज एक फाइनल कोड बनाने के अलावा हम क्या बना रहे हैं, सबसे पहले एक प्रोटोटाइप बना रहे हैं, मतलब हमने एक रफ मॉडल बनाया, एक रफ कोडिंग करी और हमने इस रफ कोडिंग को हमने कस्टमर से पूछा यू वांट दिस, इस तरह का आपको कुछ चाहिए, अगर उसने एग्री किया तो हम क्या करेंगे, इसको थ्रो अवे कर देंगे और फिर दोबारा से बनाएंगे इसको एज अ फाइनल प्रोडक्ट, ठीक है, और अगर ये पास होता है या नहीं होता, इन बोथ द केसेस प्रोटोटाइप इज ऑलवेज मेड फॉर थ्रोन अवे, हमें हमेशा उसको यूज नहीं करना क्योंकि वो इट जस्ट लाइक अ प्रोटोटाइप, इट्स नॉट अ रियल कोड, रियल कोड हम बाद में ही बनाएंगे जब तक हमें ये नहीं पता लग जाता कि रिक्वायरमेंट्स बेसिकली आपके कस्टमर की है क्या, ठीक है, उस केस में हम इस मेथड को यूज करते हैं, प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइपिंग मॉडल भी हम करेंगे कि हम प्रोटोटाइपिंग, मैं बस आपको ये बता दें कि प्रोटोटाइपिंग मॉडल हम क्यों यूज करते हैं जब रिक्वायरमेंट्स क्लियर नहीं होती, ठीक है, तो प्रोसेस पैटर्न्स में भी मैं आपको लिखवा देती हूँ, प्रोसेस पैटर्न्स बेसिकली स्पेसिफाइज व्हाट, क्या डिस्क्राइब करता है, देन वी विल जंप टू द नेक्स्ट टॉपिक, प्रोसेस पैटर्न डिस्क्राइब्स एंड अप्रोच That may be applicable when stakeholders have a general idea of what must be done but are unsure of specific software requirements. तो हमारी intention क्या रहेगी? This pattern describes an approach for building a prototype model. That can be assessed iteratively by stakeholders to identify software requirement.
ठीक है. तो मतलब मैंने आपको बहुत सिंपल लैंग्वेज में ये बता दी, इन दोनों पॉइंट्स का मतलब यही है. फर्स्ट पॉइंट का मतलब ये है कि जब रिक्वायरमेंट्स क्लियर नहीं है फ्रॉम द साइड ऑफ द कस्टमर, और सेकंड पॉइंट का मतलब ये है अगर नहीं है तो क्या हम अप्रोच यूज करेंगे, प्रोटोटाइप. प्रोटोटाइप मॉडल को हम यूज करेंगे. अब प्रोटोटाइप मॉडल कैसे होता है, क्या एडवांटेज है, क्या डिफरेंसेस है, वी विल गोइंग टू यू नो डिस्कस इन द नेक्स्ट टॉपिक जो कि है प्रिस्क्राइब प्रोसेस मॉडल. नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट टॉपिक, प्रिस्क्राइब प्रोसेस मॉडल. सो इसका नेम, द टॉपिक नेम इज प्रिस्क्रिप्टिव प्रोसेस मॉडल्स. So the goal of software engineering is to provide models and processes that lead to the production of well-documented, maintainable software, which is predictable, right? Prescriptive, हमारे जो process models, हमारे we have different process models in it. तो जो सबसे पहले, जो सबसे easy वाला है, वो क्या है? Build. यहीं से question आते हैं. तो हम क्या करेंगे अभी? कि एक-एक model को देखेंगे. उसको समझेंगे, उसकी एडवांटेजेस देखेंगे, हर मॉडल्स की डिसएडवांटेजेस देखेंगे, और जो भी क्वेश्चंस रिलेटेड टू दिस मॉडल्स आए गए हैं वी विल गोइंग टू सॉल्व. ठीक है, साथ साइड बाय साइड. सो सबसे पहले क्या है, बिल्ड एंड फिक्स मॉडल. मतलब बनाओ और फिक्स कर दो. ठीक है, कोई मतलब आपको फीडबैक लेने की ज़रूरत नहीं है. जस्ट सबसे पहले जब सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग स्टार्ट हुआ और आपको एक सॉफ्टवेयर बनाने को बोला, तो जो सबसे पहले हमने जो मॉडल को ऑप्ट किया था वो कौन से वाला मॉडल था? ये वाला बिल्ड एंड फिक्स मॉडल. ये आपका फर्स्ट पॉइंट है, ये आपका टू फेज मॉडल है. व्हाई वी से दैट कि दिस इज अ टू फेज मॉडल, बिकॉज यहां पर आपका बिल्ड होता है कोड, ठीक है, और फिर आपको फिक्स करने के लिए आपने यहां पर इस वाली स्टेज को दे दिया और यहां पर आपका हो गया काम खत्म. दैट्स इट. ठीक है, अगर नहीं हुआ सक्सेसफुल यहाँ से फिर वापस चला जाएगा, वापस यहाँ से इस तरह से. तो सिर्फ दो प्रोसेस में आपका यहाँ पर मॉडल रेडी हो गया, राइट. तो फर्स्ट पॉइंट इज अ टू फेज मॉडल. सेकंड पॉइंट इज इट्स अ वेरी सिंपल मॉडल. सिंपल तो है ही, कोई स्टेप्स है नहीं. ठीक है, ये एक तरह की एडहोक. एडहोक का मतलब होता है टेम्परली, टेम्परली अप्रोच है. प्रोडक्ट इज कंस्ट्रक्टेड विद मिनिमल रिक्वायरमेंट्स, विद मिनिमल रिक्वायरमेंट्स, विदाउट स्पेसिफिकेशंस. ठीक है, ठीक है. तो ये सारे पॉइंट्स रिलेटेड टू दिस है. ये बहुत ज़्यादा सिंपल मॉडल है, इसमें आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है. इस पर क्वेश्चन आपसे पूछे भी नहीं जा सकते, बट स्टार्टिंग यहीं से थी तो मैंने यहीं से स्टार्ट किया, बिल्ड एंड फिक्स मॉडल. सबसे पहली बात याद रखनी है कि सिर्फ दो फेज मॉडल हैं. एक तो बिल्ड बना, यहाँ पर हमने कोड जनरेट किया, यहाँ उसको फिक्स कर दिया, मतलब इंप्लीमेंट करवा दिया उस कोड को, और फिर अगर नहीं चला तो दोबारा से इसी प्रोसेस पे स्टार्ट कर दिया. फिर सिंपल मॉडल तो एक वेरी लेस नंबर ऑफ स्टेप्स आ गया. फिर थर्ड पॉइंट एडहॉक अप्रोच है. एडहॉक मतलब टेम्परली ही ये काम करता है. और फोर्थ वाला है कि प्रोडक्ट इज कंस्ट्रक्टेड विद मिनिमल रिक्वायरमेंट्स. मतलब अगर थोड़ी सी भी रिक्वायरमेंट्स है ना, अगर हमें मिली है तो उसके अकॉर्डिंग हम इसको बना सकते हैं. मतलब ऐसा नहीं है कि हमें मतलब इंटायर जब तक डिलीवरी ना हो जाए वहाँ तक की रिक्वायरमेंट्स चाहिए. अगर थोड़ी सी भी स्टार्टिंग तक की, प्लानिंग तक की भी रिक्वायरमेंट्स हमें मिल जाती है कस्टमर से, तो वी कैन बिल्ड दिस मॉडल विदाउट स्पेसिफिकेशंस. स्पेसिफिकेशंस का मतलब है रिक्वायरमेंट्स. जहाँ भी आपको स्पेसिफिकेशंस वर्ड दिखे तो इट्स रिलेटेड टू द रिक्वायरमेंट्स. ठीक है, तो एडवांटेज क्या हो सकते हैं इस मॉडल के? कॉस्ट एफिशिएंट है फॉर स्मॉल प्रोजेक्ट. अगर छोटा मोटा कोई प्रोजेक्ट है तो इस मॉडल से हम बना सकते हैं. ऐसा हो सकता है कि हमने उस छोटे से प्रोजेक्ट के लिए कोड रेडी किया और उसको फिक्स किया और वो इम्प्लीमेंट भी हो गया. तो इन दैट केस वी कैन से दैट कि या इट्स अ कॉस्ट इफेक्टिव, कि ज़्यादा स्टेप्स भी नहीं लगाने पड़े और हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो भी रेडी हो गया. तो ये तो हुई उसकी एडवांटेज. और डिसएडवांटेज तो बहुत सारी हैं. ठीक है, तो डिसएडवांटेजेस लाइक ये वाली
एक हो सकती है कॉस्ट आपकी हाई हो जाएगी, किस केस में? फॉर लार्ज प्रोजेक्ट्स में, अगर बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स हैं और कॉम्प्लेक्सिटी बहुत ज़्यादा है तो ऐसा नहीं हो सकता कि आपने एक बार कोडिंग की और वो फिर आपने फिक्स की और कोई एरर ही नहीं आया, आपने कोड किया फिर आपने इम्प्लीमेंट किया एरर आया फिर आप वापस गए फिर वापस गए इटरेटिव वर्जन में आप जाते गए और इस तरह से क्या होगा, कॉस्ट में भी प्रॉब्लम आएगी। उसके बाद प्रोडक्ट, ऐसा हो सकता है कि प्रोडक्ट विल नॉट बी डिलीवर्ड ऑन टाइम, मतलब क्योंकि हम कोई एक्टिविटीज यहाँ अप्लाई कर ही नहीं रहे, सिर्फ बिल्ड कर रहे हैं फिक्स कर रहे हैं, कोई स्केड्यूल नहीं है, नथिंग इज देयर, तो ऐसा हो सकता है कि डेडलाइंस पे हम काम ही ना कर पाए। ठीक है, मेंटेनेंस करना बहुत मुश्किल होगा। मेंटेनेंस करना बहुत मुश्किल क्यों होगा? क्योंकि मेंटेनेंस भी तो तभी हो सकती है जब हमारे पास रिक्वायरमेंट्स की स्पेसिफिकेशन होगी, रिक्वायरमेंट की स्पेसिफिकेशन ही नहीं है तो इन दैट के मेंटेनेंस इज वेरी, मतलब लाइक इट्स लाइक इम्पॉसिबल फॉर अस। ठीक है, सो दीज आर सम, और एक और पॉइंट हो सकता है डिसएडवांटेज में कि कोई डॉक्यूमेंटेशन होती नहीं है, नो डॉक्यूमेंटेशन। अब देखो, अगर हमारे पास जब हम रिक्वायरमेंट्स गैदरिंग करते हैं तो एक SRS डॉक्यूमेंट बनाते हैं जिसके अंदर एवरीथिंग इज मैंशन, जितना भी हम डिलीवरी तक जितना भी हम काम करेंगे इट्स एवरीथिंग इज मैंशन इन द SRS डॉक्यूमेंट। अब हमारे पास डॉक्यूमेंट ही नहीं है, अगर कहीं किसी स्टेप में प्रॉब्लम आ गई तो हम कैसे उसको चेक करेंगे, तो ये भी हमारी एक वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम रहेगी इस मॉडल के अंदर। राइट, नाउ लेट्स प्रोसीड फर्दर एंड द नेक्स्ट वन इज वाटरफॉल मॉडल। फर्स्ट पॉइंट तो बहुत इम्पॉर्टेंट है, फर्स्ट पॉइंट से दे आस्क मैनी क्वेश्चंस रिपीट एंड रिपीटली, तो एक पॉइंट वेरी इम्पॉर्टेंट, इसे तो आप अंडरलाइन लगा लीजिएगा। दिस मॉडल समटाइम्स कॉल्ड क्लासिक लाइफ साइकिल मॉडल, क्या बोलते हैं? दिस मॉडल समटाइम्स कॉल्ड क्लासिक लाइफ साइकिल मॉडल। ठीक है, इसे इसका जो दूसरे वाला नाम है वो क्या है, क्लासिक लाइफ साइकिल मॉडल, मतलब क्लासिक मतलब हम बहुत पहले से यूज करते थे, नाउ अवर डेज हम इस अप्रोच को, इस मॉडल को हम यूज नहीं कर रहे हैं, तो इसीलिए इसका जो दूसरे वाला नाम है वो ये वाला है। और क्वेश्चन में आपसे पूछा जा चुका है ऑलरेडी कि कौन सा ऐसा मॉडल है जिसका जो नाम है क्लासिक लाइफ साइकिल मॉडल है, तो तीन चार उन्होंने मॉडल्स के नाम दिए हुए थे कि वाटरफॉल या इटरेटिव इवोल्यूशनरी या स्पाइरल है, इनमें से आपको बताना है कि कौन से वाला का नाम लाइफ साइकिल मॉडल है, क्लासिक लाइफ साइकिल मॉडल। अब इसमें क्या है, हम यूज करते हैं यूजेस सिस्टमैटिक सिक्वेंशियल अप्रोच, सिक्वेंशियल अप्रोच। ठीक है, सिक्वेंशियल अप्रोच कैसे सिक्वेंशियल अप्रोच फॉलो करते हैं, सबसे पहले हम करते हैं रिक्वायरमेंट गैदरिंग, या फिर आप बोल सकते हो रिक्वायरमेंट एनालिसिस एंड स्पेसिफिकेशंस। इस वाले स्टेप में जब हमारे पास कंप्लीट, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि थोड़ी बहुत आपके पास रिक्वायरमेंट और आपने आपने सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट को बनाना शुरू कर दिया, नो, जब तक आपके पास सारी रिक्वायरमेंट्स नहीं आ जाती यू आर नॉट एबल टू मूव फर्दर, यही इसकी ड्रॉबैक है। उसके बाद फिर जब आपके पास आ जाएंगी सारी रिक्वायरमेंट्स, फिर यू आर गोइंग टू डिजाइन योर प्रोजेक्ट, देन इम्प्लीमेंटेशन एंड यूनिट टेस्टिंग, मतलब जो भी आपने डिजाइन किया फिर उसको इम्प्लीमेंटेशन लगाना, मतलब कोडिंग करनी है, फिर यूनिट टेस्टिंग। यूनिट टेस्टिंग मैंने आपको बताया था कि मॉड्यूल्स की, पहले आधे आधे मॉड्यूल्स की आपको टेस्टिंग करनी है, फिर इंटीग्रेट करोगे, फिर कंप्लीट सिस्टम की टेस्टिंग होती है। तो ये वाला जो स्टेप होगा ना यहाँ पर होगी वो इंटीग्रेशन, जो छोटे छोटे मॉड्यूल्स आपने डिवाइड किए उनको इंटीग्रेट करना और फिर सिस्टम की क्या करना, आई थिंक इट्स विजिबल ना, यस, टेस्टिंग। और जो लास्ट स्टेप रहेगा आपका वो रहेगा
operation and maintenance. अच्छा एक क्वेश्चन आपको अभी आ सकता है कि इसे वॉटरफॉल मॉडल क्यों बोलते हैं. वॉटरफॉल मॉडल. वाइल ड्रॉइंग दिस डायग्राम आई रियलाइज कि इसे वॉटरफॉल मॉडल इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये लाइक वॉटरफॉल की तरह ऊपर से नीचे आ रहा है. आई थिंक दैट्स व्हाई दे आस्क वॉटरफॉल मॉडल. एंड वी हैव 1, 2, 3, 4, 5 स्टेप्स इन इट. Yes, because this flows from top to bottom, right? So that's why we call it waterfall model. So this is the first step is requirement analysis and specifications. मतलब वहाँ पर यहाँ पर क्या हो रहा है. First step में हम अपनी सारी requirement को analyze करवा रहे हैं customer से. जो customer से पहले हमने इकट्ठा की चाहे किसी भी method से या interview लिया या फिर group discussions की और फिर हमने उसको specifications everything is mentioned here. Analysis किया कि जो requirements उसने बताई है वो valid है या नहीं. फिर हम यहाँ तक ये requirement वाला phase खत्म हो जाना चाहिए. उसके बाद हम दोबारा से customer की involvement नहीं चाहते अपने entire project के अंदर. ठीक है कुछ projects कुछ models आपको ऐसे मिलेंगे जहाँ बार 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 customers की requirement की हमें ज़रूरत होगी. ठीक है फिर design, फिर हम उसको design करेंगे. उसके बाद coding और unit testing करेंगे. देन इंटीग्रेशन उनको आपस में मिलाकर और फिर एक सिस्टम टेस्टिंग करेंगे और फिर ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस मतलब डिलीवरी होने के बाद जो भी मेंटेनेंस वगैरह होगी वो इस स्टेप में हम उसको कवर करेंगे. ठीक है तो थर्ड पॉइंट रिलेटेड टू द वॉटरफॉल मॉडल इज थर्ड पॉइंट इज दिस मॉडल this reinforces to the notion. ये एक notion के ऊपर based है जिसका नाम है design before. It's define before design. ठीक है तो ये ही इसकी जो main construct जो ये जिसके ऊपर ये मॉडल बेस्ड है वो यही है कि डिफाइन बिफोर डिजाइन. यही इसकी क्या बनती है डिसएडवांटेज. मतलब आपको पूरी रिक्वायरमेंट्स को पहले डिफाइन करना पड़ेगा तभी आप ये जो मॉडल है डिजाइन करेगा आपके सॉफ्टवेयर को. ठीक है फोर्थ पॉइंट है दिस मॉडल. ये जो मॉडल है वो आपसे एक्सपेक्ट करता है कि आप कंप्लीट और एक्यूरेट आप उसे रिक्वायरमेंट बताएंगे अर्ली इन द प्रोसेस विच इज अनरियलिस्टिक. ये मतलब इट्स नॉट रियल है ना अनरियलिस्टिक है क्योंकि आखिरी तक क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हमारी चेंज होते कंप्लीट इंटायर बताना बहुत मुश्किल है. तो ये इसकी ड्रॉबैक बन जाती है इस मॉडल की ड्रॉबैक. तो ड्रॉबैक क्या होगा यही इट्स डिफिकल्ट टू डिफाइन ऑल द रिक्वायरमेंट्स इन द अर्ली प्रोसेस. तो ये हो जाएगा एक ये हो जाएगा दिस मॉडल इज नॉट सुटेबल फॉर अकोमोडेट एनी चेंजेस. अगर कोई चेंजेस आए तो उसके लिए तो ये पॉसिबल है नहीं क्योंकि यहाँ ये बहुत स्टेटिक मॉडल है कि अगर एक बार रिक्वायरमेंट्स बन गई तो उसके बाद वी आर नॉट एबल टू चेंज इट. ठीक है तो नॉट लिख सकते हो आप नॉट सूटेबल फॉर अकोमोडेटिंग एनी चेंजेस फॉर अकोमोडेटिंग एनी चेंजेस. ठीक है और जो रियल प्रोजेक्ट्स होते हैं उनके लिए तो दिस मॉडल इज नॉट एप्लीकेबल एट ऑल क्योंकि वहां तो चेंजेस भी आएंगे आपके रिक्वायरमेंट्स भी चेंज हो सकती हैं. ठीक है तो लेट्स डू वन और टू क्वेश्चंस रिलेटेड टू द वॉटरफॉल मॉडल. लेट मी फाइंड इट फर्स्ट. Yeah, there is one question related to the waterfall model. Quickly answer this question.
और ये क्वेश्चन आपसे 2016 जून आई थिंक जून में पूछा गया है इन पेपर टू 2016 आई गेस इट्स जुलाई इन पेपर टू. सो द क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट इंक्लूडेड इन वॉटरफॉल मॉडल. ठीक है, इनमें से कौन सा जो ऐसा स्टेप है जो आपका वॉटरफॉल मॉडल के अंदर इंक्लूड नहीं होता. तो पहला है रिक्वायरमेंट एनालिसिस, सेकेंड वन इज रिस्क एनालिसिस, थर्ड वन इज डिजाइन एंड द फोर्थ वन इज स्कोरिंग. प्लीज टेल मी, जल्दी से आंसर बताइए. Then I'm going to terminate this class. Answer is B. Yes, right. Jay, Sakshi, absolutely right. Risk analysis सिर्फ एक ही मॉडल के अंदर होती है, वो है स्पाइरल मॉडल. इस पॉइंट को हमेशा याद रखना. स्पाइरल मॉडल एक ऐसा है जो रिस्क की एनालिसिस भी करता है साइड बाय साइड. तो बाकी जितने मॉडल्स हैं वो रिस्क एनालिसिस नहीं कर पाते. सो दिस इज द मेन पॉइंट, राइट. देयर आर मोर क्वेश्चंस रिलेटेड टू द वॉटरफॉल मॉडल, वो हम कल की क्लास में डिस्कस करेंगे. और जो भी रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स हैं लाइक मॉडल्स, जितने भी हमारे मॉडल्स रहे हैं या फिर एजाइल मॉडल्स हैं, वी विल गोइंग टू डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास. एंड आई विल ट्राई कि नेक्स्ट क्लास में आपका चैप्टर नंबर 1 फिनिश हो जाए. ओके, सो आई होप आपको सब समझ आया होगा. इफ़ यू स्टिल हैव एनी क्वारीज यू कैन आस्क इन द नेक्स्ट क्लास. ओके, गुड इवनिंग, बाय.